نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة وقال تعالى ومن أظلم ممن افترى على الله
سابقہ خطبوں میں میں نے آپ کے سامنے احادیث نبویہ کی روشنی میں امام مہدی کی علامات اور نشانیاں بیان کی تھی اور یہ بتایا تھا کہ اس دور میں جو لوگ بھی مہدیت کا دعویٰ کر رہے ہیں احادیث میں مذکور یہ نشانیاں یہ علامتیں ان پر کسی بھی طریقے سے کسی بھی ناحیے سے فٹ اور صادق نہیں آتی ہے. اور پھر اسی ضمن میں نے یہ بات بتائی تھی کہ امام مہدی کے ظہور سے قبل اس دنیا کے اندر خلافت اسلامیہ کا خلافت علی مناج النبوہ ایک ایسی خلافت کا قیام ہوگا جو نبوت کے طبع پر خلفاء راشدین کے طبع پر خلافت ہوگی. اور اسی دوران انہی خلفاؤں میں سے ایک خلیفے کے انتقال کے بعد ایک خلیفہ کی وفات کے بعد جب اختلاف ہوگا تو حرم مکی کے اندر رکن حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان امام مہدی کی بیعت خلافت ہوگی, ان کو خلیفہ بنایا جائے گا. اس بیعت خلافت کے بعد شام کا ایک لشکر امام مہدی کی اس بغاوت خلافت کو بغاوت سمجھ کر کے اس بغاوت کو گزرنے کے لیے ایک لشکر جو شام سے آئے گا, جب وہ مقام بیضا میں آئے گا تو اللہ تعالیٰ پورے لشکر کو زمین میں پھنسا دے گا. اور یہیں سے یہ بات لوگوں پر آیا ہو جائے گی کہ جن کی بیعت ہوئی ہے یہ کوئی عام خلیفہ نہیں ہے بلکہ یہ امام مہدی ہے, کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی متعدد احادیث کے اندر یہ علامت بیان کی ہے کہ امام مہدی کی کے خلاف ایک لشکر مقام بیضا میں زمین دوز کر دیا جائے گا, زمین میں دھسا دیا جائے گا. اور اس علامت کو دیکھ کر کے اس لشکر کی تباہی اور بربادی کو دیکھ کر کے لوگ سمجھ جائیں گے کہ یہ جو خلیفہ وقت ہے یہی امام مہدی ہے. اور پھر مختلف علاقوں سے شام سے اور عراق سے اور جماعت لوگ آ کر کے امام مہدی کی بیعت کریں گے. اور پھر اس طریقے سے وہ اس بیعت خلافت کے بعد پورے عرب کے حکمراں قرار پائیں گے. سورہ ترمذی کی ایک حدیث کے اندر آتا ہے, حدیث کے راوی حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لا تقوم الساعة حتى يملك العرب رجل من اهل بيتي جواتي اسمه اسمي. قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک کہ میرے اہل بیت میں سے میری خاندان میں سے ایک آدمی ایسا ہوگا کہ وہ پورے عرب کا حکمراں بن جائے گا, پورے عرب کے اوپر اس کی حکومت اور خلافت ہوگی. اس حدیث سے یہ صاف واضح ہوتا ہے کہ بیعت خلافت کے بعد امام مہدی کی پورے عرب کے اوپر حکومت قائم ہو جائے. اور پھر اس کے بعد اس وقت کے خلافت کے قیام کے بعد امام مہدی کی بیعت خلافت کے بعد اس وقت کے حالات کیا ہوں گے, اس وقت دنیا میں کیا تبدیلیاں پیش آئیں گی, اس وقت کیا تغیرات واقع ہوں گے, اس وقت مسلمانوں کی معاشی حالت کیا ہوگی, اس وقت معاشرتی اور سماجی حالت کیا ہوگی, اس وقت بین الاقوامی حالت کیا ہوگی, کن کن لوگوں کے ساتھ مسلمانوں کی جنگیں ہوں گی, اور امام مہدی کی اس بیعت خلافت کے دوران کون کون سے علاقے فتح کیے جائیں گے. یہ ساری تفصیلات بعض احادیث میں صحابہ کے ساتھ ملتی ہیں تو بعض حدیثوں میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارتاً یہ ساری چیزیں بیان کی ہیں. چنانچہ سورہ ابن ماجہ کی ایک حدیث کے اندر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امام مہدی کے ظہور کے بعد ان کی بیعت خلافت کے بعد کون کون سی مزید
निशान या पेशाई होगी, क्या क्या तजुर्बात और तकदीर क्या होगी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी तफसील के साथ उस पर तफसीर किया। चुनांचे सुनन इब्ने वाला की हदीस और हदीस के रावी हजरत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु है, फरमाते हैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, यकूनु फी उम्मती अल महदी, जो मेरी उम्मत में इमाम महदी का ज़ुहूर होगा, इमाम महदी मेरी उम्मत में से ज़ाहिर होंगे। इन कुसिला फसबुन व इल्ला तिसुन, अगर अल्लाह ताला ने उनकी उम्र कम रखी होगी तो बयत खिलाफत के बाद, अपनी खिलाफत के क़याम के बाद, या तो वो 7 साल तक खलीफा होंगे, 7 साल तक वो दुनिया में रहेंगे, वही लाभिस्सन, और अल्लाह ताला ने उनकी तकदीर में जिंदगी ज़रा लंबी रखी है तो फसल फतिस्सन, तो फिर वो 9 साल तक खलीफा रहेंगे, 9 साल तक दुनिया में जिंदा रहेंगे। बाज़ लोगों ने ये बात देखी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा और ताबईन के हवाले से कि जब उनकी बयत खिलाफत होगी तो उस वक्त इमाम महदी की जो उम्र होगी 40 साल होगी, और 40 साल के बाद जब उनकी बयत होगी, बयत खिलाफत के बाद, रिवायात बताती है सुनन इब्ने माजा की हदीस बताती है कि अगर अल्लाह ताला ने उनके तकदीर में मुख्तसर हुआ लिखा है तो कम से कम वो 7 साल तक जिंदा होंगे खिलाफत के बाद, अगर अल्लाह ताला ने उनके तकदीर में उम्र लंबी रखी है तो फिर वो 9 साल तक सरजमीन के ऊपर जिंदा रहेंगे। उसके बाद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फतनअमु उम्मती लम यनअमु मिस्सा कत्तो, उसके बाद दुनिया की हालत, मेरी उम्मत की हालत ये होगी कि उम्मत नेमतों में होगी, उम्मत रहमतों में होगी, उम्मत बरकतों में होगी, उम्मत के ऊपर खुशहाली के दरवाजे खोल दिए जाएंगे, अल्लाह ताला उम्मत के ऊपर नेमतों के दरवाजे को खोल देगा और ऐसी ऐसी नेमत इस उम्मत को देगा, लम यनअमु मिस्सा कत्तो, कि वैसी नेमत इस उम्मत ने कभी हासिल नहीं की होगी, वैसी नेमतें, वैसी रहमतें, वैसी बरकतें कभी इस उम्मत को हासिल नहीं हुई होंगी, अल्लाह ताला इतनी नेमतें इस उम्मत को देगा। और हालत क्या होगी, दुनिया की हालत क्या होगी, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, व तुक्ती कुकुलहा व ला तंतहिरु मिनहा शैहा, जमीन सारी पैदावार को उगाती रहेगी, जमीन के अंदर जो कुछ भी दाना डाला जाएगा वो रहेगा, जमीन अपने पैदावार को, जमीन अपने गल्लों को उगाएगी, फसलों को और मेवों को उगाएगी, फलों को उगाएगी, जमीन कुछ भी बाकी नहीं छोड़ेगी, किसी चीज में नुकसान और कमी बाकी नहीं होगी। फिर उसके बाद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वल मालु यौमैज़िन कदूस, उस वक्त माल और दौलत का आलम यह होगा कि माल का ढेर लगा होगा, अंबार लगा होगा, उनका ज़ुहूर होगा, जब उनकी खिलाफत की बयत होगी तो उस वक्त दुनिया में कई एक तब्दीलियां पेश आएंगी। सबसे पहले इस रिवायत का तफसीली जायजा लें, सुनन इब्ने माजा की हजरत अबू सईद खुदरी की इस रिवायत का जरा तफसीली जायजा लेते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहली जो बात कही है वो ये है कि मेरी ही उम्मत में इमाम महदी आएंगे, इमाम महदी का ज़ुहूर मेरी उम्मत में होगा, और मेरी उम्मत में इस तरीके से होगा कि जब उनका ज़ुहूर होगा, जब उनकी बयत खिलाफत होगी तो फिर वो इस ज़मीन के ऊपर 7 साल तक या 9 साल तक रहेंगे। बाज़ रिवायात में बड़ी वज़ाहत के साथ ये बात
7 सालों तक कायम होगी। बाद रिवायतों के अंदर ये बात मशहूर है कि वो 8 सालों तक इस जमीन के ऊपर खलीफा होंगे। इस तरीके से उनकी मुद्दत-ए-खिलाफत बैत-ए-खिलाफत के बाद उनकी उम्र के बारे में कई एक रिवायत है। बाद रिवायत में ये बात आती है कि वो 7 सालों तक खलीफा होंगे। बाद रिवायत में ये बात आती है कि वो 8 सालों तक हुक्मरान और खलीफा होंगे। और बाद हदीसों में ये बात आती है कि 9 साल तक अल्लाह ताला उनको इस दुनिया में खलीफा बना करके रखेगा। इन सारी रिवायत के ऊपर नजर डालने से ये पता चलता है कि नबी आकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने उनकी मौत का मुकर्रर वक्त नहीं बताया कि कब वो मरेंगे, कब वो इंतकाल करेंगे, कब वो दुनिया से रुखसत होंगे, क्योंकि मौत का वक्त अल्लाह ताला के अलावा किसी और को नहीं पता। इसलिए रिवायत में ये बात मिलती है कि 7 साल से लेकर के 9 साल तक उनकी हुक्मरानी होगी और फिर उसके बाद वो इस दुनिया से रुखसत हो जाएंगे। फिर उसके बाद सुनने इब्ने माजा की इस हदीस में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दूसरी बात बताई है वो ये है कि उम्मत उस वक्त नेमतों में होगी, उम्मत उस वक्त रहमतों में होगी, उम्मत उस वक्त बरकतों में होगी और एक ऐसी नेमत होगी उम्मत के ऊपर लम यनअमु मिस्लहा कत्त, कि वैसी नेमतें इस उम्मत को कभी हासिल नहीं हुई होंगी। फिर उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जमीन अपने पैदावार को उगाएगी, जमीन अपने पैदावार को उगाएगी। और इस बात का तस्करा कई एक रिवायात में मिलता है। मुस्तदरक के अंदर एक रिवायत मशहूर है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इमाम महदी का जब ज़ुहूर होगा, जब उनकी बैत-ए-खिलाफत होगी, यस्कीहिल्लाहुल ग़ैसा, अल्लाह ताला आसमान से बारिश नाज़िल फरमाएगा, अल्लाह ताला आसमान से बारिश नाज़िल फरमाएगा। और बात हदीसों में है व तुम ते उस समाओ मत रहा, आसमान अपनी बारिश नाज़िल फरमाएगा, व तुम में कुल अर्द नबाता, और जमीन अपनी पैदावार को उगाती रहेगी। मतलब यह है कि ऐसी बारिशें होंगी कि जिससे पैदावार उगती रहे, पैदावार में इजाफा हो। ऐसी बारिश नहीं होगी कि पैदावार जाए और बर्बाद हो जाए, और ऐसा भी ऐसी भी खास साली नहीं होगी कि पैदावार जाए और बर्बाद हो जाए, बल्कि रिवायत के अल्फाज है अल्लाह ताला तुम के उस समा मत रहा, आसमान से ऐसी बारिश नाजिल फरमाएगा कि उस बारिश के जरिए से तुम में कुल अर्द नबाता, जमीन अपनी पैदावार को खूब उगाएगी। और उस वक्त उम्मत के लोगों की माली हालत, उनकी माशी हालत क्या होगी, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं बल माल जो मैं जिन कदूस हूँ, माल का ढेर लगा होगा, हम माल लगा होगा। और यही बात रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही बुखारी जिल्द अव्वल किताबुल जिज्या की हदीस में इरशाद फरमाई है। और हदीस की रावी हजरत औफ इब्ने मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु है, फरमाते हैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया या औफ आपने जमाने में
एक ऐसे खलीफा होंगे यहसिल माल असिया, लोगों को माल और दौलत देते रहेंगे, कसरत के साथ माल और दौलत देंगे, चुल्लुओं से उठा उठा करके माल और दौलत देते होंगे। वला यबुतहु अददा, वो गिन करके नहीं देंगे बल्कि दौलत लोगों को उठा करके तकसीम करते रहेंगे। इन सारी हदीसों के अंदर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम महदी की जो अलामत बताई है उनके अलावा एक और अलामत, उसके अलावा एक और अलामत जिसका तस्करा मैंने तकरीबन 3-4 जुमा पहले किया था, सुनने अभी दाऊद किताब अल महदी की हदीस और हदीस के रावी हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु या उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा है, फरमाती है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल महदी को मिलनी अक्लल अनफी, महदी मेरी उम्मत में से होंगे, उनकी पेशानी कुशादा होगी, उनकी नाक लंबी होगी। और फिर उसके बाद रसूल अकरम ने फरमाया यौमा दुनिया किस्सा मुअद्दा, दुनिया की हालत यह होगी कि पूरी दुनिया के अंदर वो इंसाफ करेंगे, अल्लाह ताला पूरी दुनिया के अंदर उनके जरिए से अमन और इंसाफ कायम कर देगा। ये सारी अलामतें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई है अहदीस के अंदर, हसन दर्जे की रिवायात या सही दर्जे की रिवायात के अंदर ये सारी अलामतें मजकूर है कि उनके ज़ुहूर के बाद ये सारी तब्दीलियां पेश आएंगी। उस वक्त लोगों की माशी हालत बेहतर होगी, उस वक्त जमीन अपनी पैदावार कसरत के साथ उगाएगी, उस वक्त लोगों की हालत ये होगी कि दुनिया में अमन आमान कायम हो जाएगा, उस वक्त उम्मत की हालत ये होगी कि पूरी उम्मत अमन आमान में और नेमतों में होगी। जरा जायजा ले हदीस की रोशनी, हदीसों की रोशनी में मौजूदा वक्त के झूठे दावेदार उसका जायजा ले तो आपको पता चलेगा कि हदीसों में जिस कदर अलामत बयान हुई है कोई भी एक अलामत उसके जोर और उसके दावे के बाद उस शख्स के ऊपर फिट नहीं आती। 2002 के अंदर महदीयत का दावा किया, 18 साल हो गए, रसूल अकरम ने फरमाया महदी हुक्मरान होंगे, आज तक इसको हुक्मरानी नसीब नहीं हुई। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुनिया के अंदर अदल और इंसाफ कायम हो जाएगा। 18 साल का ये दौर देखिए तो उम्मत के साथ जो जुल्म हुआ है उसकी तफसीलात मैंने बयान की है कि उम्मत के साथ जो जुल्म हुआ है वो लोगों की निगाहों से बख्फी और पोशीदा नहीं है। इन 18 सालों के अंदर उम्मत ने कौन सी नेमतें पाली, बात यहाँ पर इज्तिमाई नेमतों की है कि उम्मत नेमतों में होगी। इन 18 सालों के अंदर इसके दावे महदीयत के बाद उम्मत ने कौन सी नेमत पाई है, उम्मत के साथ कौन सी नेमतों और बरकतों का नुज़ूल हो रहा है, उम्मत की परेशानियों में मजीद इजाफा नहीं हुआ है। इन 18 सालों के अंदर आप जायजा लें कौन सी पैदावार में इजाफा हुआ और जमीन कौन सी पैदावार कसर से करने लगी है। इन 18 सालों के अंदर आप जायजा लें तो आपको पता चलेगा कि कौन ऐसा खलीफा और हुक्मरान है और कौन ऐसा महदी का दावेदार है जो लोगों को माल और दौलत अता करता है, गरीबों को माल तकसीम करता है, और जो झूठा नबूवत का दावा करता है उसने भी आज तक लोगों को एक कौड़े तक नहीं दिया है। तो इस तरीके से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हदीस पाक के अंदर महदी की जो अलामतें बताई हैं कि ज़ुहूर के बाद इमाम महदी की क्या अलामत होगी, उनकी कैफियत क्या होगी, दुनिया की हालत क्या होगी, उस वक्त उम्मत की हालत क्या होगी, कोई भी अलामत झूठे और मक्कार के ऊपर फिट और साबित नहीं आती है। और इंशाअल्लाह अज़ीज़ वक्त इजाजत नहीं देता, अगले खुतबे जुमा में मैं बताऊंगा कि इमाम महदी के ज़ुहूर के बाद दुनिया के अंदर कौन कौन से इलाके फतह होंगे, किन किन इलाकों को मुसलमान फतह करेंगे और उस वक्त हालात कैसे होंगे और मुसलमानों की उस वक्त हालत क्या होगी, उस वक्त ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल कब और कैसे होगा, दज्जाल का खुरूज कब और कैसे होगा, इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये सारी तफसीलात आपके सामने हाजिर रहेंगी। अल्लाह ताला से दुआ है कि इलाहुल्आलमीन तू हमें इन मक्कारों, इन कज़्ज़ाबों और इन झूठों के फितनों से महफूज रख। इलाहुल्आलमीन जब तक तू हमें जिंदा रख, अपने दीन के ऊपर कायम करके जिंदा रख, और जब हमारा खात्मा हो खात्मा भी खैर हो। आमीन व आखिरु दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
وَاللَّهُ يَعْلَمُ